Hi guys, welcome back to my YouTube channel. This video is very special to me because I will be doing unboxing of our silver play button. Like here it is, start a little, story time here. In 2018 when I started my channel, like मैंने सोचा था I'll do challenge videos, game kind of videos with my sister या मम्मी पापा के साथ, and I also did few videos like that. And since the time passed, I knew I have to make haul videos, recommendation videos, because I wanted to do something that I am good at. So yeah, and तब मैंने haul video बनाना शुरू करा. 6 months चले गए and I was very consistent with my work, and still I was not seeing any result or anything, but still the creating videos and everything just made me happy, so I did continued it. But थोड़े टाइम के बाद ऐसा था कि I was really stuck career wise. I'm still doing a job, so तभी ऐसा था कि I had to switch my company, तो थोड़ा career पे ज़्यादा focus करना था तभी. So because of that I couldn't give equal attention to my YouTube channel. But since past 6 months, like January, I remember January I started again to be very consistent with my page and uploading videos. And in 6 months guys, तब मेरे followers कुछ 2000 में थे. I mean subscribers 2000 में थे, and today we are almost, I think, 126k, which is such a blessing. And thank you Papa ji for this day. So yeah, I just wanted to do this unboxing with you guys क्योंकि आप मेरे साथ मेरे journey में starting से हो. So let's do this unboxing. Finally shit. मुझे ऐसा यकीन ही नहीं हो रहा है कि ये आ गया है. एक मेरी आदत है ना, मैं बहुत छोटी छोटी चीज़ों में बहुत ज़्यादा ही खुश हो जाती हूँ, but that's how it should be, no? So let's do it. And I still remember ये जब आया था ना, तो मैं कॉल पे थी and I received this, and the person, the courier guy also congratulated me. बहुत ज़्यादा अच्छा लगा मुझे. एंड मैंने चुपचाप ये लिया, अपने डाइनिंग टेबल पे रखा, एंड आई कंटिन्यूड विथ माई कॉल. लाइक नथिंग हैपेंड, बट डीप डाउन इन माई हार्ट I was like, blank. I was like, oh my god, is this really happening? Because जब से मैंने ये पेज क्रिएट किया था, always I have dreamt of this page. Sorry, of this silver play button. थोड़ी इमोशनल हो रही हूँ, बट ignore that. So yeah, मैंने ये चुपचाप से डाइनिंग टेबल पे रख दिया, एंड आई कंटिन्यूड विथ माई कॉल. बट अंदर ही अंदर मैं इतनी ज़्यादा खुश थी कि मैं एक्सप्रेस ही नहीं कर पा रही थी. एंड मैं स्टिल बहुत ज़्यादा ऐसे हेजिटेट कर रही हूँ इसे ओपन करने में, बिकॉज आई डोंट नो, ऐसे ओपन करूँगी एंड आई विल सी माई सिल्वर प्ले बटन, the thing that I have waited for such a long time. This is finally happening, guys. This is finally happening. This is, oh my god. Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. And thank you so much. Ta-da. इसमें लिखा है, डू यू रिमेंबर योर फर्स्ट सब्सक्राइबर? मेरे घर से मैंने अपने मम्मी पापा का फ़ोन लेके, अपनी बहन भाई का फ़ोन लेके सब्सक्राइब करा था. सो आई रिमेंबर माई फर्स्ट 5 to 10 फॉलोअर्स जो मेरे घर के ही फैमिली मेम्बर्स थे. सो यस, एंड अभी भी मेरे पापा मेरे लाइक बिगेस्ट फॉलोवर है मेरे चैनल के. लाइक एक भी वीडियो वो स्किप नहीं करते, जबकि उनके रिलेटेड भी नहीं है. वो ऐसे प्यार से मेरा पूरा वीडियो स्टार्ट टू एंड देखते हैं, अपने स्टोरीज में अपलोड करते हैं, स्टेटस में डालते हैं. मेरे भाई को भी मैसेज करते हैं कि तू भी डाल स्टेटस में. लाइक बहुत ही क्यूट है. सो या, थैंक यू. Presenting to Dharti Singh for passing 1 lakh subscribers. This is for us, guys. This is for us. Cheers. Oh my god.
थोड़ा इसको पॉलिथीन से निकालते हैं, क्योंकि हम इंडियंस की आदत है कि हम कोई भी चीज पॉलिथीन से नहीं निकालते, भले उसको 10 साल हो जाए या कितना भी साल हो जाए। बट ओह माय गॉड, ओह माय गॉड, ओह माय गॉड। अभी गाइस आपको ना ये मेरे सारे वीडियोस में पीछे रखा हुआ मिलने वाला है। फ्लॉन्ट तो करूंगी ऑफ कोर्स, हक बनता है नहीं। ओह माय गॉड, मैंने इतना ज्यादा डिले किया है ना इसको ओपन करने में। कोई मुझे पिंच करो, सच में कोई मुझे पिंच करो। ऑलवेज आई हैव ड्रीम्ड ऑफ दिस। लाइक जब मैंने अपना पेज क्रिएट करा, तब से मैंने सोचा कि एक दिन तो आएगा जब आई विल ऑल्सो हैव माई सिल्वर प्ले बटन। एंड आ गया वो दिन यार, आ गया वो दिन। चीयर्स टू यू गाइस, चीयर्स टू यू, जो आप लोग हमेशा मेरे साथ थे और हो, एंड ऐसे हमेशा मेरे साथ रहना, क्योंकि आपको आइडिया भी नहीं है मैं आपको इतना ज़्यादा वैल्यू करती हूँ और इतना ज़्यादा प्यार करती हूँ आप लोगों को, क्योंकि आप लोगों की वजह से आज मेरा एंड हमारा, ऑफ कोर्स हमारा ये सपना पूरा हो रहा है कि ये चैनल मेरा नहीं अकेले का, ये हमारा है, दिस इज आर। सो ये हमारे लिए, हमारे चैनल के लिए एंड आप सभी के लिए जिन्होंने मुझे इतना सारा प्यार दिया, थैंक यू। ऐसे नहीं होता अवार्ड फंक्शन हो रहा है जहाँ पे कोई ऑडियंस नहीं है, बस मैं हूँ और आप लोग हैं, और मैं थैंक्स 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 बोलने वाली हूँ। बट यस, थोड़ा ओवर ड्रामेटिक भी लग सकती मैं आपको, क्योंकि मैं हूँ बाय डिफॉल्ट आई एम ओवर ड्रामेटिक। मेरे खानदान में ही ऐसा, मेरे खून में ही ऐसा है कि हम छोटी छोटी खुशियां बहुत एक्साइटमेंट के साथ सेलिब्रेट करते हैं। सो दिस इज हाउ इट इज। मैं इसको देखते जा रही हूँ, मैं इसको देखते ही जा रही हूँ, और इसमें मैं खुद को देखते जा रही हूँ इसके मिरर में। यस, अच्छी लग रही हूँ मैं। Cheers guys, cheers to this and more, of course, cheers to this and more to come our way. So ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहना ताकि हम ऐसे आगे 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 बहुत आगे बढ़ते जाए। और या मीट यू गाइस इन माय नेक्स्ट वीडियो, और सारे वीडियो में अभी आपको ये देखने मिलेगा। बाय बाय।